ये मसाला मेरा तैयार हो चुका है अब मैं इसके अंदर मछली डालूंगी उसके बाद आपको ये लगाना बताऊंगी वीडियो को आखिर तक देखा करें आपको हर चीज समझ में आ जाए ये मैंने मछली धो के इसको डेढ़ घंटे के लिए जाली के बर्तनों में डाल के इन्हीं के टोकरी में डाल के इसको खुश कर लिया देखो इसमें नमी नहीं है और जितनी भी नमी आप इस्तेमाल इसमें कोई ज़्यादा सिरके का इस्तेमाल या दही का इस्तेमाल करेंगे उससे मछली का टेस्ट अच्छा नहीं आएगा पानी जो अंदर के अंदर नमी होती है वो फिर फ्राई होने से क्योंकि हम फ्राई छोटे बर्तन में करते हैं और आयल थोड़ा होता है हम लगाते हैं तो उसके इसलिए हमारी मछली फिर अच्छी खस्ता मछली नहीं बनती अब ये मेरी मछली और इसमें जो मैंने लेमन लिया था सबसे पहले मैं इसके अंदर लेमन लेमन डालूँगी बस सिर्फ मैं लेमन का इस्तेमाल करूंगी दही नहीं शामिल करूंगी ये मैंने अदरक जो पिसा था ये मैं इसके अंदर शामिल कर दूंगी इसको मैं थोड़ा सा हाथ से गिलास जरूर पहने क्योंकि इससे मिर्च मसाले जो हम लगाएंगे हाथों तो में ना लगे और दूसरा मछली का ये मैं टेस्ट दे रही हूँ आपको मछली का अगर आपने मसाले को टेस्ट करना है कि कम या ज्यादा है तो आप वो एक पीस को जब मसाला लगाएँ मतलब लगा के इसको आठ घंटे रखना ज़रूरी है जब तक आप नहीं रखेंगे तो आपकी मछली का मसाला अंदर तक नहीं जाएगा और मज़ेदार भी नहीं लगेगी फौरी फ्राई करेंगे तो सारा मसाला घी में निकल जाएगा और मछली का फीका बन रहेगा अंदर से से मछली सही नहीं बनेगी मछली का तरीका धोने का तरीका भी मैं आप उसमें लिंक दे दूँगी वो भी आप देखिएगा कि जिस तरह मैंने मछली धोई है उससे बिल्कुल कोई स्मेल नहीं मछली में आ रही मसाला लगाने के बाद भी आपको फ़र्क महसूस हो रहा है कि मिर्चें नमक कम है क्योंकि मसाले कम हैं या ज़्यादा हैं तो आप उसके ये कर सकते हैं कि इसका फ्राई जब करने लगे तो एक पीस पहले आप छोटा छोटा करके फ्राई करके आप देखिए उसको टेस्ट करें कि वो अगर उसका जायका ठीक है तो सारी फ्राई करें अगर उसमें कोई कोई कमी पेशी है तो और चीज़ें उसमें ऐड कर लें अगर मिर्ची मसाले तेज़ हो गए हैं तो आप उसको तो थोड़ा सा उसके अंदर ऊपर मैद, मैदा छिड़क लें तो उससे आपका जो मिर्ची मसालों का तेज ते, तेज़ तेजी होगी वो कम हो जाएगा अभी जो खुश्क मसाले मैं इसलिए आपको बता रही हूँ लगाना क्योंकि जो मछली में नमी होगी और वो सारा ये मसाले इसके अंदर लग के इसके अंदर तक मसाले भी जाएंगे और इसकी मछली की जो नमी होगी वो चूस लेगा मसाला ये सारा मसाला मैं लगा लूँ ये आपको ये मैंने सारे मसाले की कोटिंग करती है इसके ऊपर और ये इस तरह ही खुश्क मसाला रहेगा और इसको अब मैं अपने कुछ चॉपर बैग में डाल दूँगी किसी बॉक्स में डालूंगी तो ये जब भी मुझे फ्राई करनी होगी तो मैं इसको निकालूंगी और फ्राई कर लूंगी ये पॉलिथिन बैग है ये मेरे पास और ये मैं इसका इसके अंदर इस तरह मैं इसके अंदर डाल के इसको और इसके पैक बना दूंगी जब मुझे जितने चाहिए होगा जो कुछ गेस्ट आते हैं ये घर में जब भी मुझे चाहिए होगा तो मैं इसको निकाल दूंगी और फ्राई कर लूँगी और चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें तो याद रखें ताला Next us read you